Yes. Good morning, sir. Good morning. Good morning. Yes. लास्ट टाइम हमने जो लेसन पढ़ा है, चलिए डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट वन इज यस्टरडे वी हैव रेड अबाउट द टू पर्सन हु सपोर्टेड फॉर द सोशलिज्म द वन इज रॉबर्ट ओन एंड द वन इज रॉबर्ट ओन And another one is Louis Blanc. आप लोग को पता ना कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हैं हम लोग? हम लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं द कमिंग ऑफ सोशलिज्म टू यूरोप. द कमिंग ऑफ सोशलिज्म टू यूरोप. यस, किसी को कोई प्रॉब्लम है? पहले वाले टॉपिक से भी तो पूछ सकता है. पहले वाले मतलब कि जब लेसन स्टार्ट हुआ उससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है तो पूछ सकता है. द कमिंग ऑफ सोशलिज्म टू यूरोप. सो यस्टरडे वी डिस्कस अबाउट द टू पर्संस द रॉबर्ट ओन एंड द लुईस ब्लैंक. द डिफरेंस बिटवीन द रॉबर्ट ओन द लुईस ब्लैंक. व्हेन वी टॉक अबाउट द रॉबर्ट ओन, फर्स्ट ऑफ ऑल ही बिलोंग्स फ्रॉम इंग्लैंड, सो दैट्स व्हाई दे यूज द वर्ड इंग्लिश, बिकॉज़ द इंग्लिश वर्ड इज given for the person who belongs from England. Clear? So earlier this place is known as the Great Kingdom or Great Britain, United Kingdom. So the Robert Owen is the Robert Owen of the timing is given at the life timing that he was an English manufacturer, that he built a cooperative. He built a cooperative community. He built a cooperative community called New Harmony in India. Indiana. Cooperative community. In USA and this USA in Indiana. This is an Indiana place. Yes? And he belonged from England and his name was Robert Owen. So he was the first one who introduced this. He was the first one who initiated the way of togetherness, or the group is known as cooperative. And this was the first, we can say, the emergence of socialism in their way. But it was not clear at that time that this kind of thing is related with socialism. Later, it will got the name that this kind of things are related with the socialism. Clear? Then the next one is the Louis Blanc. When we talk about the Louis Blanc consists of France. The Louis Blanc R consists of blank. Sorry, Louis Blanc consists of France. And he also the favoring of togetherness or collectiveness. But their ways little bit different. What? When we talk about the Robert Owen, Robert Owen is himself started a cooperativeness. For example, when we talk about the cooperative society,
the example of the cooperative societies in today's time is Amul, which is the largest brand all over the world, to give or to supply the milk to all over India or maybe some outside. Maybe the Amul products are also reached outside of this India. So the another one is Mother Dairy, and there's some other things also. Okay? So the Louis Blanc is saying that the collectiveness or the group is cooperativeness should be handled and controlled by the government. It should not be in the hands of private. If it is in the private, it is not the individuals. And the individual just try to make the profit. Just they will try to make the profit, and the another ones or the workers who worked on this on factories and whatever the places. So they will be oppressed by the property which was owned by the another ones or the individuals. Clear? If you have any doubt, you can ask. Clear? Again. And what are they claiming? If the government owned, the Louis Blanc saying that the government should own in their way, and whatever the benefit, and whatever the benefit which was achieved by that, and it should be distributed among equally among the workers or the whatever it श्रमिक और जो कामगार हैं उनके बीच में ये उचित तरीके से उसका क्या हो वितरण हो जाए उसको बांट दिया जाए. द नेक्स्ट वन इज एंड द मेन पर्सन हु इज ऑफ जस्ट अ रेनाउंड पर्सन ऑफ द सोशलिज्म एंड इट्स बिकम द मेन सिंबल ऑफ द सोशलिज्म एंड दिस पर्सन वॉज द कार्ल मार्क्स. एंड द कार्ल मार्क्स basically he from Germany, but due to some things he was just lived in Russia. So what he told Karl Marx arguments and his book, the Karl Marx written the book Das Kapital. In the Das Kapital he was also saying this kind of things. They are saying that these things, that the togetherness, it should be controlled by the state. Same thing. And whatever the profit which they will got, it should be distributed among the workers on their skill and on their way. Clear? And the society. Yes, sir. जो लॉबीज लोन्ड है वो गवर्नमेंट बेनिफिट क्या है? क्या चीज़? एक चीज़ और बोलिए. सर ये जो लॉबीज लोन्ड है गवर्नमेंट बेनिफिट ये रॉबर्ट ओन क्या है? रॉबर्ट ओन. दीज आर द नेम ऑफ पर्सन. नो सर. सर लॉबीज फ्रेंड्स. लुईस ब्लैंक. सर फ्रेंड्स लॉबीज बोन है. ये लुईस ब्लैंक और रॉबर्ट ओन. सर गॉन को क्या बेनिफिट होती थी? अच्छी सर गवर्नमेंट को बेनिफिट किस की होती थी? देखिए ये गवर्नमेंट को तो हमेशा गवर्नमेंट को दोनों चीजें होती हैं, बेनिफिट भी होता है नुकसान भी होता है. ठीक है तो ये कहते हैं पहली बात तो इन्होंने पहली बार जो है टुगेदरनेस की बात की, मतलब कोऑपरेटिव सोसाइटी खोली. इस कोऑपरेटिव सोसाइटी का मतलब रॉबर्ट डाउन ने जहाँ खोला होगा इंग्लैंड यूएसए में, तो कहने के लिए इंडस्ट्रियस होंगे या ऑनर होंगे, लेकिन इन्होंने उस कंपनी में सबको अपना शेयर दिया. शेयर समझते हैं पार्ट. जब मालिक अपने आप को मालिक ना समझकर उसका शेयरर समझता है, इस कंपनी का अपने आप को कंपनी का शेयरर समझता है कि मेरा भी पार्टिसिपेशन है 50% या जो भी है बाकी जो है कि वर्कर्स का है, तो उस समय उनका एक्सप्लॉयटेशन कम से कम होगा. ठीक है एक्सप्लॉयटेशन, क्योंकि इंडिविजुअल जो होगा, इंडिविजुअल जब उस चीज को ओन करेगा, जब उसको
अपने पास रखेगा इंडिविजुअल, क्योंकि देखिए जितने कैपिटलिस्ट हैं वो ऑनर है। कैपिटलिस्ट का मतलब जो बड़े बड़े पूंजीपति हैं, तो पूंजीपति के पास पूंजी लगाते हैं, तो जब पूंजी लगाते हैं तो जो पूंजी लगाए तो वो प्रॉपर्टी उनकी हो गई। तो ये मैं बात कहना चाहता हूँ। तो ये चीज कि रॉबर्ट ओन ने पहली बार ये स्टार्ट किया कोऑपरेटिवनेस, जिसकी सबका शेयर हो, ठीक है। इस समय इनकी आइडियोलॉजी को नाम नहीं दिया गया सोशलिज्म का, बट लुइस ब्लैंक जो दूसरे हैं फ्रांस के थे, इन्होंने भी यही बात की। लेकिन इन्होंने ये कहा कि ये जो चीज इंडिविजुअल की थी जिसमें उन्होंने पार्टिसिपेशन दिया था, नो दिस शुड नॉट बी हैपन, दिस शुड बी कंट्रोल्ड एंड गवर्न्ड बाय द गवर्नमेंट, एंड द बेनिफिट विच दे विल गेन इट शुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड इक्वली अमंग द वर्कर्स। क्लियर? यस सर। देन द कार्ल मार्क्स, हु हैज रिटन द बुक दास कैपिटल, द कार्ल मार्क्स एंड द मार्क एंजल्स आर द टू पर्सन हु हैज रिटन अबाउट दिस बुक दास कैपिटल, इन विच वे दे टॉक अबाउट ऑल्सो द सोशलिज्म एंड दिस सोशलिज्म ऑन अ पीक मेथड, एंड दिस सोशलिज्म गॉट द न्यू नेम विच इज नोन एज कॉम्युनिज्म। They will know the name. This is the name known as communism. Clear? Yes, sir. And this communism, the communist society, this is the communism they will. Yeah, and yeah. In this also they are claiming that all the property should be governed by the state or the government, and the government controlled. Means the share of the property which was earlier inherited by the individual ones, the property which was earlier inherited by the individual ones, it should be removed. Only and only. So do you think? Kya cheez? Kaun bol raha hai ye? Puchhe beta. ये तीनों के तीनों ये इनकी विचारधारा है। पहले यहाँ पर तीनों लोग तो सोसाइटी को चेंज करने में हेल्प करते थे ना। ये देखिए इन्होंने हेल्प की, हेल्प करने का मतलब कह सकते हैं इन्होंने किया, लेकिन इस समय इनका नाम नहीं, देखिए अलग अलग समय अलग अलग नाम है, क्योंकि यहाँ पर सोशलिज्म तक, यहाँ पर सोशलिज्म था ही नहीं, इसको सोशलिज्म का वे कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इन्होंने सोशलिज्म को न्यू नेम दिया कम्युनिज्म का नेम। और यहाँ पर अब स्टेट को उन्होंने कहा है कि स्टेट अब यहाँ पर स्टेट पहले की तरह लिबरल नहीं होगा कि चलो भाई तुम्हारा भी है, वहां पर सबका भी होगा, वहां पर प्राइवेट भी होगी और गवर्नमेंट भी होगी, क्योंकि आप इंडिया में देख लीजिए प्राइवेट प्रॉपर्टी भी है और गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी भी है। लेकिन रशिया में और चाइना में क्या है, इन द रशिया एंड द चाइना द प्रॉपर्टी इज ओनली ओन्ड बाय द state, by the government. ठीक है? Sir, private property. Listen. For the example, if you see today's news means जो अभी हाल में जो news चल रही है, they use the word PLA. Yes, sir. Yes. But it's full form of PLA. Sir, People's Liberation Army. Very good. Sir, People's Liberation Army. People's Liberation Army. So when we talk about the People's Liberation Army, this People's Liberation Army consists of China. ये China की army है. But ये basically कह सकते हैं कि ये people, क्योंकि जैसे Indian army है. इंडियन आर्मी में हम ऐसा वर्ड यूज नहीं करते हैं, सिंपली क्या कहते हैं कि ये इंडियन आर्मी, बट दे यूज इन सम अदर मैनर्स, मींस द पीपल लिबरेशन आर्मी और द पीएलए व्हाट कैप्चर्ड ऑल द चाइना, एंड दिस इज दे यूज द वर्ड कम्युनिस्ट चाइना। सो व्हेन वी टॉक अबाउट द कम्युनिस्ट चाइना और कम्युनिस्ट रशिया, योर प्रॉपर्टी is totally and totally removed. All the property is inherited by the state.
एंड अकॉर्डिंग टू योर एबिलिटी द गवर्नमेंट गिव्स यू वट एवर यू वॉन्ट बट द गवर्नमेंट शुड ऑल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड द थिंग्स इन इक्वल वे फॉर एग्जाम्पल फॉर द फैमिली दे नीड द फूड बट द फैमिली हु कंसिस्ट द मोर चिल्ड्रन दे हैव टू प्रोवाइड मोर फूड ठीक है फैमिली को तो फूड प्रोवाइड yes, sir. लेकिन अब ऐसा थोड़ी है कि किसी की फैमिली में 5 लोग हैं किसी की फैमिली में 2 तो मींस एवरीथिंग शुड बी नोटेड बाय द गवर्नमेंट यू कैन डू बाय ओन बिकॉज इफ यू टॉक अबाउट द चाइना इन द चाइना दे कांट कीप मोर देन द वन चाइल्ड वो एक बच्चे से अधिक नहीं रह सकते उनके एक से ज्यादा बच्चे नहीं होंगे इवन इन द चाइना Even in the China, the 6 provinces, the 6 states have the right that they can produce more than one child. But only some specific region, not in whole China. Because agar kahin one child policy hogi, ispe baat nahi karna sakte hain, to kya hoga? Dheere, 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 kya hoga? Manpower ghatne lagta hai. Kyunki log jo hain, us ratio mein born nahi ho rahe hain. Jaise aap, simple si baat hai. कि अगर कोई पेड़ आप ग्रो करते हैं तो उसको 10 या 15 12 साल 18 साल लगता है ना उसको ये अगर बेबी बॉर्न होगा तो बेबी 16 18 साल के बाद ही तो वर्क फोर्स में काउंट होगा यस सर तो यस सर और लोग तो बूढ़े होते जा रहे हैं डे बाय डे इसीलिए वो उनकी जो मैन पावर है वो घटने लगती है तो इन द कंपैरिजन वी हैव अ लार्ज मैन पावर इंडिया have the large manpower than what? China. China. Because here we know there is a no bondage. You can produce more than one child or whatever. Sir, because sorry. There was a policy. Yes. So clear? Now the support for socialism. So when we talk about this, talked about the support for socialism. कुछ पूछ रहे हैं इसमें बच्चों सर कोऑपरेटिव कम्युनिटी एक बार और बता दीजिए देखिए कोऑपरेटिव का मतलब कि कोऑपरेशन है टुगेदरनेस है मतलब सबका ग्रुप है सबका ग्रुप मतलब कि इसका कोई इंडिविजुअल ओनर नहीं है जैसे अमूल है एग्जांपल ले लीजिए अमूल है अमूल कंपनी का कोई मालिक नहीं है वो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है कोऑपरेटिव का मतलब कि सबका सभी मालिक है क्योंकि सभी का क्या है शेयर है सभी का शेयर है तो जब सबका शेयर है तो सभी मालिक हो गए क्योंकि वो शेयरर है और सबका उसमें प्रॉफिट है तो ऐसा भी होता है उसको कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं और जहां पे कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है अधिकतर वहां पे सामान बहुत अच्छा होता है ठीक है क्योंकि वहां पे एक्सप्लोरेशन ठीक है यस सर और बताइए और कुछ पूछना है द सपोर्ट मतलब कोई एक उसका मालिक नहीं है कोऑपरेटिव में कोई इंडिविजुअल ओनर नहीं होता है उसके शेयरर होते हैं ठीक है द सपोर्ट फॉर सोशलिज्म So when we talk about the support for socialism, support for socialism, support. Socialism एक new ideology थी. शुरुआत में लोग इसके अगेंस्ट भी हुए जो प्रॉपर्टी ओनर्स हैं लेकिन धीरे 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 सपोर्ट होने लगा इसके अटैच भी तो हो रहे थे क्या चीज अटैच भी लोग हो रहे थे उसके प्रोटेस्ट में भी थे यस सर प्रोटेस्ट में वो होंगे जो ओनर्स होंगे जो इंडस्ट्रियल ओनर्स थे
वो नहीं चाहते थे कि उनके हाथों से वो सर जो कंजर्वेटिव थे जो लिबरल से और रेडिकल से दे आर सपोर्टिंग And on the basis of them, the majority, we are claiming that they belong to this category. Clear? Yes, sir. When we talk about the support for the socialism, this ideas was spread around in 1870s. In the 1870s, in the 1870s, this idea was spread. Which? The socialism. The socialism idea was spread, and to coordinate their efforts, socialists formed an international body. So, by this process, they formed the international body. कौन ये बात कर रहे हैं? आवाज आ रही है? सही में कोई है ही? Now, so they formed an international body, and this international body named the Second International. So, on international ground, this form, this body of socialism got its name, and its name was Second International. So, the workers, now on the basis of this, what was occurred or that happened in the different part of the world, the first started with England. So when we talk about on the matter of England and the Germany also, they formed, means earlier they was not in such a power, but they tried to make political associations. They will try to make the political associations. But before 1940, they haven't gotten in legislations, means in power. मतलब उनका सिक्का नहीं चला जो भी है. But they've tried to start the political associations or to make the political bodies who work for their own demands at time to time. So the Germany, these association worked closely, and not only this, these political associations tried to demand, and they worked for the better wages. They worked for the better wages and living conditions. Clear? They work for the better wages and living conditions. Means they are demanding, because yesterday we have discussed about that what they suffered, in which way they were suffered. The person who migrated from the villages and tried to reach in the urban areas for the work, and in such a insanitary condition. They are bound to live in the cities. They lived in the small apartments, and in the one room, more than 10 to 12 persons lived. So the totally disgusting way they are living,
एंड द सिटीज वर फुल ऑफ फिल्थ एंड ड्यू टू द फिल्थ एंड अनहाइजीनिक वे द पीपल सफर्ड फ्रॉम मैनी डिसीज. सो फ्रॉम वेन दे मेक द पॉलिटिकल एसोसिएशन आफ्टर द 1870s, सो आफ्टर दैट पीरियड दे ट्राइंग टू मेक द बेटर कंडीशन फॉर द वर्कर्स. सो दे आर डिमांडिंग अबाउट द बेटर वेजेस एंड बेटर लिविंग कंडीशंस एंड द फिक्स्ड आवर्स एंड दे आर ऑल्सो क्लेमिंग दैट द पर्सन हु आर वर्किंग इन दीज फैक्ट्रीज, सो वेदर दीज आर द मेल्स और द फीमेल्स, दे विल गॉट द इक्वल अमाउंट ऑफ मनीज. एंड नॉट ओनली दिस, द चिल्ड्रन शुड बी रिमूव्ड फ्रॉम दीज एरियाज एंड आफ्टर फिक्स एज दे विल अलाउड टू वर्क इन द फैक्ट्रीज. स्टूडेंट्स, एनी डाउट यू हैव? सर इंटरनेशनल बॉडी. एक मिनट बेटा, ये कौन है ये जो साउंड मुंह से आवाज निकाल रहा है? तो कोई बॉय है क्या? यस सर. बॉय तो हो नहीं सकते क्योंकि इसमें बॉय नहीं है, सिर्फ गर्ल्स ही हैं. चलिए बताइए क्या पूछना है. सर इंटरनेशनल बॉडी. देखिए इंटरनेशनल बॉडी का मतलब क्या है कि पहले तो स्टार्ट हुई जहां से भी स्टार्ट हुई कॉमन वे में, ठीक है, उसके बाद इसको अंतरराष्ट्रीय दर्जा या अंतरराष्ट्रीय नाम मिला इंटरनेशनल बॉडी के नाम से, और पहली बार मतलब इसका नाम रखा गया सेकेंड इंटरनेशनल. इसका नाम रखा गया सेकेंड इंटरनेशनल. ये जो कोई भी है बेटा आवाज ना निकाले, पहले बता रहे हैं. श्रेया सिंह की इधर से आ रहा है सर. चलिए श्रेया सिंह. यस सर. ये आवाज आपके यहाँ से आ रहा है? नो सर. कोई है किसी के साथ कोई अटैच है, मतलब एक ही साथ एक ही सिस्टम पे कोई दो तीन दो लोग होंगे वो कोई आवाज कर रहा है? सर यहाँ पे कोई नहीं है. आपसे नहीं कह रहे. चलिए और किसी को कुछ पूछना है? पॉलिटिकल एसोसिएशन किस रिलेटेड? एसपीडी. क्या चीज? एसपीडी. देखिए पॉलिटिकल सर सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी. हाँ बता रहे हैं. ये पॉलिटिकल एसोसिएशन का मतलब है कि इंग्लैंड और जर्मनी में जो सोशलिज्म की पार्टी है इन्होंने और राजनीतिक रूप धारण कर लिया, मतलब वो पावर में आ गए. पावर में उस तरीके से नहीं, दे हैव जस्ट मेक द ग्रुप एंड द ग्रुप्स वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ द वर्कर्स एंड फॉर देयर ओन पार्टी पार्टी थिंग्स. क्लियर? यस सर. सो द एसपीडी व्हेन इसके बाद का पार्ट है. जब हम जर्मनी की बात करते हैं तो जर्मनी में एसपीडी एसडीपी एसपीडी लिखा है, लेकिन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी. यस एसडीपी सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी जो पहली बार जर्मनी में वर्क की. सबका वर्क वही था फॉर द बेटरमेंट. यस क्लियर? ये अब यस सर. एंड हेल्प टू विन एसपीडी इन इंडिया. Here we don't have to discuss about the SPD in India. Basically, up to 1947. Sir, इसका उल्लेख नेशन आइए थोड़ा. मैं बता रहा हूँ कि अगर SPD की बात करेंगे Social Democratic Party की इंडिया में, तो we have to discuss after freedom, because before freedom we are British India. And in the British India, whatever the political associations, these are worked according to the will of the Britishers, not by the own. Clear? Yes, sir. आजादी से पहले यहाँ पे जितने भी ग्रुप थे वो कोई भी कार्य करते थे
तो उन लोगों को खुश करने के लिए ही अधिकतर करते थे, ये नहीं कहेंगे कि सारे ही लोग करते थे, बट अधिकतर, और अधिकतर का मतलब मेजोरिटी है, और मेजोरिटी के बेस पर ही हम उसका अवलोकन करते हैं, ठीक है? Yes, sir. कुछ बच्चा कोई पूछ रहा था, तो उसी के बेसिस पे, इसी के बेसिस पे एसपीडी की हम बात करें जो है, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी है, ठीक है? एसपीडी कह दीजिए जो भी है, ये कहीं एसपीडी लिखा है, कहीं एसडीपी लिखा है, ठीक है? तो लिखा है एसपीडी है, लेकिन इसको लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी इन ब्रिटेन, इन जर्मनी. सो नॉट ओनली इन दिस कंट्री दीज पार्टीज आर ऑल्सो अवेलेबल इन द अनदर प्लेसेस एंड द प्लेसेस आर द कंट्रीज एंड द कंट्रीज आर इंग्लैंड एंड फ्रांस. सर इंडिया में कब फाउंडेड हुआ था? फाउंडेड तो बहुत पहले हो जाएगा, अब इसको चेकआउट करना पड़ेगा. मान के चले कि बिफोर इंडिपेंडेंस द कम्युनिस्ट पार्टी वाज फॉर्मड, बट आई टोल्ड यू दैट दे आर फॉर्मड बट दे कांट वर्क इन सच अ फुल फ्लेज्ड वे बिकॉज दे आर एनस्लेव्ड, बिकॉज वी आर एनस्लेव्ड. सो व्हेन वी आर एनस्लेव्ड we can't do for our the things which we need, but these countries are freed, and these countries are freed from the colonial power, and they just have to work whatever the oppressive things which were occurred in their countries. So oppressive cheez ho rahi thi 2009 mein fired. Sorry, 21 जून और आगे ईयर बताइए. सर 2009 इन दिल्ली. सॉरी क्या क्या? 29 जून सर, 21 जून सर, 21 जून और 21 जून 2009. नहीं बेटा, इससे बहुत पहले फॉर्म हुआ है, कैसे कह सकते हैं? अरे कम्युनिस्ट पार्टी, अच्छा 2009 का तो मतलब क्या ही नहीं, आज़ादी से पहले ही या आज़ादी के बाद ही की बात है. तो कल आपको होमवर्क है कि देखेंगे कि जो हमारे यहाँ जो सोशलिस्ट पार्टियाँ हैं उनका उद्भव या एमर्जेंस कब हुआ है, ठीक है? चले, अब कह सकते हैं कि इन्होंने, इन पार्टीज ने पार्लियामेंट में, ये इसमें कुछ पूछना है बिकॉज आई एम गोइंग टू रब दिस, क्लियर? Tell me. No, sir. चलिए, अच्छा ध्यान से देखिए. हम नहीं जाएंगे 10 साल ऊपर नीचे. देखिए ध्यान से, तो जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो इन दीज एसोसिएशंस these parties also won parliamentary seats. These parties also won the parliamentary seats. So when these parties won the parliamentary seats, means their parties, their power to, has been grown more than earlier, and they try to initiate in such a full-fledged way. So, but still, before 19 parties, before 1914, these associations or the these groups worked in such not in such a full way. Now, so socialists formed the legislation, but government continued to run by the, मतलब socialists बहुत power में थे, लेकिन अभी भी जो handover था, जो hand था वो liberals. Then radicals और conservative के hand में था, और कह सकते हैं कि socialist थे country में, हर एक country में थे काफी, लेकिन उनकी उतनी, मतलब उस way में उनकी power नहीं थी, but in some other countries and the first country later we discuss about the another in is the Russian Revolution. So in the Russian Revolution, first we know
actually when we talk about or when we have reached read about the Russian revolution, for any revolution there is some immediate cause and there's some another long term cause. So we are going to isme kuch puchna hai. So parliamentary seats, देखिए पार्लियामेंट का मतलब कि संसद के अंदर उन्होंने पॉलिटिकल एसोसिएशन फॉर्म किया था और जब पॉलिटिकल एसोसिएशन बना दिया, ठीक है, तो पॉलिटिकल एसोसिएशन बनाने का मतलब था कि वो पार्टी को लेकर लड़े और पार्टी के अंदर लड़े, तो उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर संसद के अंदर कुछ सीटों को जीता, ठीक है, और जब कुछ सीटों को जब जीता तो उनकी पावर बढ़ गई और वो पहले से बेटर वे में वर्क करने लगे. क्लियर? Yes, sir. Sir, 20 May 1959 को SPD का फाउंडेशन जो है किस कंट्री में? से इंडिया में. चलिए, हाँ, 1959 21 में? नो सर, 20 में. 20 में, चलिए इसको नोट कर ले बच्चे कहीं ना कहीं कि इंडिया में कब फाउंडेशन हुआ SPD का. 20 May 1959. Yes, very good. Next one is then the Russian Revolution. So we are going to start the Russian Revolution. कल बताएंगे. कल ही हम बताएंगे. Start कर देते हैं हल्का सा. इसमें कुछ पूछना है? चलिए. Excuse me, sir. हाँ बोलिए. 1871 सर, सबसे पहले कम्युनिस्ट पार्टी 26 दिसंबर 1871 में कानपुर में. देखिए इसके बारे में सर एक पेंटिंग दिया हुआ है बुक में, सर उसको डिफाइन बताऊंगा. देखिए एस्टेब्लिशमेंट, किसी भी पार्टी के एस्टेब्लिशमेंट और वो कब से वर्क में फ्लो कर रही है, कब से फ्लो में वर्क कर रही है, उसमें बहुत डिफरेंस होता है. ठीक है, मतलब उसका इन्फ्लुएंस कब ज्यादा है. ठीक है. यस सर. इंडियन सेंस से मैंने बताया ना आपको कि 1947 से पहले कुछ भी चीज थी उसके पीछे हम ब्रिटिश इंडिया लिखते हैं. तो व्हाटएवर द थिंग्स व्हिच वाज गोइंग ऑन मींस द कंट्री इज इनडायरेक्टली, नॉट इनडायरेक्टली, डायरेक्टली कंट्रोल्ड बाय द ब्रिटिशर्स. सो व्हाटएवर द थिंग्स वाज अकॉर्ड द हैपन, इट वाज जस्ट हैपन इन द प्रेजेंस ऑफ ब्रिटिशर्स एंड ब्रिटिश. They have on many things. They have their censorships. Means, without the permission, we can't do anything. Yes. Without the permission from the we have taken from the Britishers, we can't do anything. If we are doing against, yes, then we have to suffer the oppression. Oppression. Clear? Yes, sir. Yes, sir. So only one support for socialism hai uske. Aap puchiye support for socialism. From tomorrow we'll start the Russian revolution. Jo painting diya hai wo bata do. Kaun si acha ye painting? Ye Paris Commune hai. Theek hai. This was the painting of the Paris Commune and the Paris Commune is in the France. Now it portrays a scene from the popular uprising. Uprising ka matlab ye revolt hai. ठीक है, अपराइजिंग द पेरिस बिटवीन मार्च एंड द मे 1871. दिस वाज द पीरियड व्हेन द टाउन काउंसिल कम्यून ऑफ द पेरिस वाज टेकन ओवर द पीपल्स गवर्नमेंट कंसिस्टिंग ऑफ वर्कर्स. मतलब लोगों ने इसको अपने हाथ में ले लिया गवर्नमेंट से, क्योंकि गवर्नमेंट हो सकता है इनके फेयर में काम ना कर रही हो. सो द पीपल गवर्नमेंट कंसिस्टिंग वर्कर्स ऑर्डिनरी पीपल प्रोफेशनल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट एंड द अनदर. The uprising emerged against a background of the growing discontent against the policies of the French state. मतलब इससे पहले जो French state था, और French state जो उनके disfavor में work कर रहा था, तो लोग चाहते थे उनके favor में work करें. और हो सकता है कि जो French जो government थी, it was in a indirect way it was controlled by the some conservatives. So the conservatives don't want that they will work for the common people.